ए चना चाट चना चाट चना चाट। अभी कुछ दिन पहले मैं ट्रेन में सफर कर रहा था, तब ये चाट वाला आया। इसके खुशबू से ही मुंह में पानी आया। फिर क्या, उधर तो खाया, इधर भी बनाया। देखो, सबसे पहले टुकड़ा टुकड़ा कांदा, टुकड़ा टुकड़ा टमाटर, टुकड़ा टुकड़ा ककड़ी, टुकड़ा टुकड़ा मूली। हाँ, सब टुकड़ा टुकड़ा। अब ये जो चना है, ये अंकुरित भी है और उबलेला भी है। ठीक है ना? 1 कप चना और तीखे के लिए मिर्ची टुकड़ा टुकड़ा। भैया क्या है रे धनिया? भैया मिर्ची क्या मिर्ची? कितनी सुंदर है। रे कुतरिया, तेरे को मालूम नहीं मिर्ची के बारे में? वो क्या भैया? बता था, रुक। अभी थोड़ा चाट मसाला, थोड़ा काला नमक और नींबू निचोड़ने का, और ये लाल मिर्च का पाउडर एकदम थोड़ा सा। ये सबको हिला हिला के मिलाने का। फिर क्या, रेडी। सच्ची बता रहे, बहुत टेस्टी।